वेलकम टू ईट आवर न्यूज, जहां आपको मिलेगा डेली डोज ऑफ बॉलीवुड न्यूज, फैशन ट्रेंड्स, टीवी एंड सोशल मीडिया से जुड़े हर अपडेट. अ शो व्हिच गिव्स यू द डेज लो डाउन ऑफ ऑल द बेस्ट हैपनिंग्स इन द वर्ल्ड ऑफ ग्लैमर. तो इंतजार किस बात का, लेट्स टेक अ लुक एट टुडेज हेडलाइंस. रणवीर ने अपने फिल्मी करियर में दीपिका के दखल पर किया खुलासा. आइटम सॉन्ग पर करण जौहर के बयान पर क्या कहा सनी लियोनी ने. नसीरुद्दीन शाह ने विराट कोहली की क्यों ली क्लास. हॉट एंड सेक्सी सनी लियोनी बन गई हैं प्रोड्यूसर, और उन्होंने अपने हबी डैनियल के साथ प्रोड्यूस किया है एक न्यू म्यूजिक वीडियो. सनी ने इस सॉन्ग के लिए नेशनल अवार्ड विनिंग बांग्लादेशी कंपोजर तपोष के साथ कोलैबोरेट किया है. इस मौके पर सनी ने जूम से एक्सक्लूसिव चैट करते हुए इस म्यूजिक वीडियो पर की बात. द गॉर्जियस, द ब्यूटीफुल सनी लियोनी. सनी, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस ऑन जूम. थैंक यू सो मच. सो यू हैड अ वेरी लवली म्यूजिक वीडियो दैट वी जस्ट सॉ राइट नाउ. टेल अस अबाउट द इंस्पिरेशन, बिकॉज इट्स एन अमलगमेशन ऑफ टू कंट्रीज. यस इट इज, बांग्लादेश एंड मुंबई, इंडिया and Bollywood. So it's very exciting. Tapush sir, who is from Bangladesh, he has created this amazing song and sang on it. Pritham sir was also part of this song. So for me, it's such an honor to get to work with people who are so creative and so amazing at what they do. And I feel very honored. And our production house is the one that produced this song. So again, very proud that we got to create something so nice. We don't know whether people are going to like it. They can, you know, it's there. It's a labor of love. And I mean, I love the song. सनी ने अपने और अपनी बेटी के फेवरेट सॉन्ग का भी किया खुलासा. When it comes to your elder daughter Nisha, you know, what are the songs that you see her dancing? Does she dance to your songs? How do you feel if she does? No, she doesn't know. She's three. Okay. She doesn't know these things. Right now, what's popular in my house is Jingle Bells, Somewhere Over the Rainbow, this Lakri Ki Kati song, which my nanny sing. And I'm trying to think of something else. I think that's it. रिसेंटली करण जौहर ने स्टेटमेंट दिया था कि अब वो चिकनी चमेली जैसे गानों को और नहीं बनाना चाहते, एज दे ऑब्जेक्टिफाई वुमेन. करण जौहर के इस कमेंट पर जब हमने सनी लियोनी से उनका रिएक्शन लेने की कोशिश की तो उन्होंने कुछ ये कहा. Recently, just Karan made a statement saying that, you know, he's done with item songs and, you know, he doesn't want to make any other item songs like Chikni Chameli because he feels it's objectified women. Do you feel in that sense what the statement that he made is correct, or if you want to add or subtract something from that statement, probably? I didn't hear the statement, so I'm not going to comment on the statement. But I do love Bollywood, and I think one of the things globally around the world when people think of Bollywood and Bollywood films, they think of the music, and they think of the colors, and they think of the locations, or they think of the costumes. And nowhere else in the world do they make, you know, music and songs and visuals like they do here. So I love the music here. इस मौके पर सनी ने और भी कई बातें की. What were the songs that you grew up with, and one of the most memorable songs that come to your mind? Someone that you like to dance with, or some remix if there's a chance, because aajkal remix ka bahut ye chal raha hai, so you know, if there's a chance that it could be remixed, a song that you love, which one would you want? A remix, there's so many of them that have been remixed already. Yeah. So I don't know if there's one left in my head. I think one film that always stuck out in my head growing up was a film called Khalnayak, and with Madhuri Dixit. So her song, at that time I had no idea what chole ke piche, what that meant as a child. Nobody told me, kisi mujhe bataya nahi. And so I'm sure that it was very amusing, mummy papa ko, when if I was singing or dancing. You should dance on those tumkas and everything that Madhuri. Yeah, but I had no idea what that meant. Well, we hope Sunny K's naye gaane ko mile audience ka shandar response. Funny Kita with Havan, Zoom, Mumbai. रणवीर सिंह ने वाइफ दीपिका के बारे में दिया बड़ा बयान.
रणवीर ने अपने फिल्मी करियर में दीपिका के दखल पर किया खुलासा। रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण पिछले दिनों अपनी मैरिज की वजह से थे सुर्खियों में। शादी के बाद अब रणवीर अपनी अपकमिंग फिल्म सिम्बा के प्रमोशंस में जोरों शोरों से लगे हुए हैं। अकॉर्डिंग टू सोर्सेज, एक इंटरव्यू में जब रणवीर से पूछा गया कि वो फिल्म की स्क्रिप्ट को कैसे चूज करते हैं, तो इस पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि जब वो किसी फिल्म की नरेशन सुनते हैं तो उस वक्त उनकी वाइफ दीपिका जरूर प्रेजेंट रहती हैं। अपेरेंटली रणवीर ने ये भी कहा कि जब तक दीपिका फिल्म की स्क्रिप्ट को ओके नहीं करती, तब तक वो फिल्म को ग्रीन सिग्नल नहीं देते। वेल, इससे तो यही साफ होता है कि पर्सनल और प्रोफेशनल फ्रंट दोनों ही जगह रणवीर के फैसलों में दीपिका निभाती है बड़ा रोल। निकिता वधावन, जूम, मुंबई। जहां कंगना रनौत की फिल्म मणिकर्णिका द क्वीन ऑफ झांसी का ट्रेलर ट्यूसडे को रिलीज हो गया है, वहीं मंडे इवनिंग को कंगना रनौत और इस फिल्म के प्रोड्यूसर कमल जैन ने मीडिया के लिए होस्ट की अपनी फिल्म की ट्रेलर की स्क्रीनिंग। प्रोड्यूसर जॉन इब्राहिम ने दिसंबर 17 को सेलिब्रेट किया अपना 46th बर्थडे विद अ डिनर डेट विद वाइफ प्रिया रंचाल। लेकिन क्वाइट बर्थडे सेलिब्रेशन के बावजूद जॉन मीडिया की नजरों से नहीं बच पाए। वेल, परमाणु द स्टोरी ऑफ पोखरण और सत्यमेव जयते की सक्सेस के साथ एक्टर प्रोड्यूसर जॉन इब्राहिम के लिए 2018 रहा है काफी शानदार। इंसिडेंटली एक्टर शाहिद कपूर और अक्षय कुमार भी अपनी अपनी फैमिलीज के साथ इसी रेस्टोरेंट में डिनर के लिए पहुंचे थे। एक्टर रणवीर सिंह और सारा अली खान आजकल जोर शोर से कर रहे हैं अपनी फिल्म सिम्बा के प्रमोशंस। और मंडे को जब रणवीर प्रमोशनल इंटरव्यूज में बिजी थे, तो इस दौरान उन्होंने रियलाइज किया कि पास में ही एक वेडिंग सेरेमनी भी चल रही है, जिसके बाद रणवीर ने तुरंत इस शादी में पहुंचकर सभी को दिया एक सरप्राइज। इसके बाद रणवीर ने न्यूलीवेड्स को वेडिंग विशेस दी और ब्राइड एंड ग्रूम के साथ पोज भी किया। ब्यूरो रिपोर्ट, जूम, मुंबई। हिंदी मीडियम सीक्वल में अब नजर नहीं आएंगे इरफान? किस सुपरस्टार ने हिंदी मीडियम 2 में इरफान खान को किया रिप्लेस? 2017 में रिलीज हुई इरफान खान और सबा कमर स्टारर हिंदी मीडियम को ऑडियंस और क्रिटिक्स ने दिया था थम्स अप, जिसके बाद इस फिल्म के मेकर्स ने शुरू कर दी थी इसके सीक्वल की प्लानिंग। सुनने में तो ये भी आया था कि इस सिलसिले में फिल्म के मेकर्स पिछले दिनों इरफान से मिलने लंदन भी गए थे, जहां इरफान न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर का ट्रीटमेंट ले रहे हैं। हाउएवर, अकॉर्डिंग टू द लेटेस्ट रिपोर्ट, अब इस फिल्म में इरफान की जगह नजर आ सकते हैं सुपरस्टार शाहरुख खान और उनके ऑपोजिट नजर आएंगी काजोल। खबर तो ये भी है कि शाहरुख और काजोल ने इस सीक्वल के लिए इनिशियल स्क्रिप्ट रीडिंग सेशंस भी शुरू कर दिए हैं। आपको बता दें कि इससे पहले सुनने में आया था कि इरफान जल्द ही हिंदी मीडियम 2 से अपना कमबैक करेंगे और इस फिल्म में न्यूकमर सारा अली खान उनकी डॉटर का रोल प्ले करेंगी। लेकिन रिपोर्टेडली अपनी खराब सेहत की वजह से फिलहाल इरफान फिल्मों से खुद को दूर ही रखना चाहते हैं। जहां हिंदी मीडियम 2 में शाहरुख खान और काजोल को कास्ट करने की न्यूज सामने आने के बाद से ही शाहरुख खान और काजोल के फैंस काफी एक्साइटेड हैं, वहीं इरफान के फैंस इस न्यूज के बाद हो गए हैं डिसअपॉइंट। वेल, अब ये रिपोर्ट्स कितनी सच साबित होती हैं, ओनली टाइम विल टेल। ब्यूरो रिपोर्ट, जूम, मुंबई। एक्टर नसीरुद्दीन शाह ने अपने एक पोस्ट के साथ सोशल मीडिया पर शुरू कर दी है एक नई डिबेट। दरअसल नसीरुद्दीन शाह ने अपने लेटेस्ट फेसबुक पोस्ट में क्रिकेटर और एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा के हस्बैंड विराट कोहली को कहा है वर्ल्ड्स वर्स्ट बिहेव्ड प्लेयर। आपको बता दें कि
नसीरुद्दीन शाह ने इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच चल रहे सेकेंड टेस्ट मैच के दौरान मंडे को हुए आर्ग्यूमेंट के बाद विराट कोहली के ऑन फील्ड बिहेवियर को देखने के बाद एक पोस्ट किया था, जिसमें उन्होंने लिखा, विराट के इज नॉट ओनली द वर्ल्ड्स बेस्ट बैट्समैन बट ऑल्सो द वर्ल्ड्स वर्स्ट बिहेव्ड प्लेयर, हिज क्रिकेटिंग ब्रिलियंस पेल्स बिसाइड हिज एरोगेंस एंड बैड मैनर्स एंड आई हैव नो इंटेंशन ऑफ लीविंग द कंट्री बाय द वे. Interestingly, Naseer ने अपने पोस्ट में लिखा है, I have no intention of leaving the country, by the way. And it seems that Naseer's this post is in response to an earlier video featuring Virat, where he had asked a fan to leave the country. आपको बता दें कि इस क्रिकेट फैन ने कहा था that he likes English and Australian batsmen more than Indian batsmen. फिलहाल जहां नसीरुद्दीन शाह के विराट कोहली को वर्स्ट बिहेव प्लेयर कहने पर उन्हें कई लोगों ने सोशल मीडिया पर ट्रोल और क्रिटिसाइज किया है, वहीं कुछ लोगों ने नसीर को सपोर्ट भी किया है. ब्यूरो रिपोर्ट, ज़ूम, मुंबई. एक्ट्रेस कंगना रनौत की हिस्टोरिकल ड्रामा मणिकर्णिका द क्वीन ऑफ झांसी का ट्रेलर हो गया है रिलीज. और इस ट्रेलर लॉन्च इवेंट के ग्लिम्सेस कंगना की टीम ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी शेयर किए हैं. एक्टर आयुष्मान खुराना आजकल उत्तर प्रदेश में कर रहे हैं अपनी फिल्म ड्रीम गर्ल की शूटिंग, और शूटिंग के दौरान आयुष्मान ने एंजॉय की बोट राइड. वहीं एक्ट्रेस कृति सैनन ने भी शेयर किया कि वो और उनकी सिस्टर नुपुर किस तरह एंजॉय कर रही हैं मालदीव्स वेकेशन. और अब आपको दिखाते हैं एक्टर सोनू सूद के वर्कआउट वीडियोस जो उन्होंने अपने फॉलोअर्स के साथ इंस्टाग्राम पर किए हैं शेयर. ब्यूरो रिपोर्ट, ज़ूम, मुंबई. हमारे आज के स्टाइल एवोल्यूशन सेगमेंट में है एक एक्ट्रेस हु हैज मेड अ लॉट ऑफ वेव्स एंड मोस्ट ऑफ देम बिकॉज ऑफ हर वार्डरोब चॉइसेस. विद हर फ्लॉलेस सेंस ऑफ फैशन, पर्सनल स्टाइल एंड कॉन्फिडेंस, जैकलीन फर्नांडिस हैज गॉन ऑन टू बिकमिंग द बिगेस्ट सेलिब्रिटी एंड स्टाइल आइकन ऑफ इंडिया. तो आइए देखते हैं कैसे इवॉल्व हुआ जैकलीन का स्टाइल. अपने करियर की शुरुआत में जैकलीन मोस्टली ऑप्टेड फॉर फिटेड जीन्स, sari hybrids and embellished dresses. She was launched in 2009 with her debut movie Aladdin. Back in 2009, Jacqueline thee a fan of all things blingy. Aur agar aap dhyan se dekhe, to even in 2009, the actress had her eyebrows on fleek. Her most striking looks for those years included a black sequined Amit GT gown and an ombre lace Gaurav Gupta sari. 2010 mein, the actress showed her desi side as she stunned everyone in her sari red carpet look. She wore a plain onion bade sari paired with an embellished stonework blouse. 2012 and 2013 mein, Jacqueline truly started experimenting with her style. Wo dikhi kai sare trends mein. Some of the trends she tried were slinky dresses, drop crotch pants, and wedges sneakers in bright colors. Jacqueline ke go-to designers were Nikhil Thampi, Sheila Khan, and Sabyasachi Mukherjee. But her most memorable outfit of the year was a bold choice in the form of a Purnia Qureshi gown in shocking pink. Some of her other iconic looks included a gorgeous white outfit she wore at the premiere of Houseful 2. However, in 2014 and 2015, Jacqueline's style quotient only grew bigger and bolder with numerous appearances in maxis, crop dresses, cape jackets and sequined gowns. One of her top appearances during this year was her Anamika Khanna lehenga for IFA Awards. In 2016, Jacqueline's popularity and fan base grew massively and she showed her dressed down side as she was often spotted in message tees, stunning gowns by Rahul Mishra and Manish Malhotra, and breezy dresses.
जैकलीन की एयरपोर्ट लुक की बात करते हुए शी सीम्स टू बी अ बिग फैन ऑफ एथलीजर. हर एयरपोर्ट लुक इंक्लूडेड मेनी एथलीजर लुक्स सच एज मोनोक्रोम आउटफिट्स, ओवरसाइज्ड डेनिम जैकेट्स, स्लाइट हिंट्स ऑफ ग्लिटर, फैनी पैक्स एंड बेसबॉल कैप्स. She loves the trend so much that in 2018, she even went on to start her own clothing line of sportswear. In recent years, Jacqueline has indulged in extravagant Manish Malhotra saris, monotone, fitted and sexy gowns, pantsuits, Indo-Western looks, and flirty dresses and lehengas. Even her hair and makeup game is always on point. Some of her best looks this year included her Anita Dongre lehenga, paired with a floral decked braid at Sonam Kapoor's wedding, her princessy Dar Sara gown, and a David Koma dress she wore for promotions. Jacqueline un rare actresses mein se hain jo classical or ethnic clothes mein easily switch karti hain, and she looks great in experimental looks as well. The actress's style has evolved over the years, and we have seen her keeping up with the latest trends. Be it her love for short flare skirts or glittering gowns, Jacqueline has never failed to amaze us. Wishlisted already? Head to Myntra and get your favorite products at a great price. Coming up on the show, TV ki hot haseenaon ka hot avatar hua viral. देख लीजिए पॉपुलर टीवी स्टार दृष्टि धामी का हॉट अंदाज. दृष्टि है हॉलिडे मूड में और वो बीच पर इस हॉट ड्रेस में चिल करती नजर आ रही हैं. जी हाँ, दृष्टि ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपनी एक हॉट एंड ग्लैमरस पिक्चर पोस्ट की है जिसमें वो रिलैक्सेशन मोड में दिख रही हैं और कर रही हैं अपने हॉलीडेज को एंजॉय. दूसरी तरफ है टेलीविजन स्टाइल डीवा हिना खान, जो आए दिन अपनी हॉट एंड स्टाइलिश पिक्स पोस्ट करती रहती हैं। हिना ने हाल ही में अपनी एक ग्लैमरस पिक्चर पोस्ट की है जिसमें वो लग रही हैं बेहद हॉट.